Panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. दोस्तों, क्या आपको पता है कि धरती पे कभी करीब 180 किलो का ऐसा भी पक्षी रहता था जिसकी चोंच चाकू की तरह धारदार थी। वो पक्षी था टेरर बर्ड, जो साउथ अमेरिका में 15 मिलियन ईयर्स पहले पाया जाता था। इसकी अधिकतम लंबाई 3 मीटर और ऊंचाई 10 फीट हुआ करती थी। 2006 में एक पक्षी का स्कल पाया गया। साइंटिस्ट इसे देख के हैरान थे क्योंकि धरती पे पाए गए पक्षियों के स्कल में ये सबसे बड़ा था। इसकी चोंच भी बाज की तरह एक कुंदे की तरह मुड़ी हुई थी। 48 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ के ये शेर जैसे किसी भी जानवर को अपनी हथौड़े जैसी चोंच मार मार के अधमरा कर डालता था। इसकी चोंच जबरदस्त फोर्स के साथ एक स्प्रिंग की तरह शिकार पे हमला करती थी। जो शेर आज के टाइम में जंगल का राजा है, वो किसी टाइम में इसके सामने चूहे की तरह डर के अपनी जान बचाता घूमता था। दोस्तों, ऐसे और भी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।